किराड़ी जिला कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष भाई सुरेंद्र कुमार जी के साथ हजारों के हजार में कांग्रेस कार्यकर्ता इस निकम्मी सरकार, गूंगी बहरी सरकार को जगाने के लिए, इस भ्रष्टाचारी विधायक ऋतुराज के खिलाफ, इस भ्रष्टाचारी निगम पार्षदों के खिलाफ, आज हमारे आपके घर में जो जल भराव हो चुके हैं, हमारे आपके बच्चों को घर से निकलना मुश्किल हो चुका है, यहाँ पे डेंगू की बीमारियां फैल चुकी है, मलेरिया फैल चुकी है, कई बच्चों की करंट लगने से मौतें हो चुकी है। इसके खिलाफ किराड़ी सुखीनगर पे पोल खोल यात्रा लेकर भाई अनिल चौधरी जी हमारे आपके बीच में पहुंच चुके हैं। आप सभी साथियों से अनुरोध है कि अपने अपने घर से कन्हैया लाल जी आपके बीच में भाई सुरेंद्र कुमार जी, भाई अनिल चौधरी जी, पूर्व सांसद उदित राज जी, जी हमारे आपके बीच कन्हैया लाल जी हमारे आपके बीच में भाई अनिल चौधरी जी, दिल्ली प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष एवं पूर्व सांसद उदित राज जी, भाई राजेश लिलोटिया जी, जय किशन जी, जिला कांग्रेस कमेटी। इन लोगों को मंच के पास जाने देंगे, साइड में गाड़ी को दबाइए, गाड़ी को साइड में दबाइए और भाई अनिल चौधरी जी को मंच तक जाने दे, इधर से गाड़ी के बाएं तरफ से मंच तक जाने का कृपा करें। प्रदेश अध्यक्ष भाई अनिल चौधरी जी, जिला अध्यक्ष सुरेंद्र कुमार जी, बड़े भाई राजेश जय किशन जी, अनिल भारद्वाज जी के साथ हमारे संख्या में कांग्रेस